सब्सक्राइब कीजिए सिंट्रिक्स को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। हे गाइस, वेलकम बैक एशियन ट्रिक्स। तो आज हम गेम प्ले करेंगे सबवे सफ़र 2 का, जिसे आप डायरेक्टली प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो लेट्स स्टार्टेड द वीडियो। सबसे पहले हम गेम ढूंढेंगे। कहाँ रखती मैं? ये रही। देखिए, मैं अभी अभी डाउनलोड करके हटाऊँ। ये स्टार्ट। ये लोडिंग ले रहा है। अरे जल्दी से पूरी हो जाए भाई। दोस्तों, प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और लाइक तो आपको पता ही है, भूलना नहीं है। मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं अरे हो जाए यार। तो दोस्तों, हमारी गेम जो है वो स्टार्ट हो चुकी है। यहाँ पे आपको लिखा होगा टैप टू प्ले, तो ये गेम प्ले हो जाएगा। तो चलिए प्ले करते हैं। और स्टार्ट हो चुकी है हमारी गेम। ज़्यादा कुछ अच्छा नहीं है इस गेम में, बिल्कुल वैसे ही है। बस इसमें एक बात है कि आपको टूल अच्छे मिलेंगे। ये देखिए, आउट हो गया तो कोई बात नहीं, आपके लिए मैंने की बना। उसकी के बदले आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब करना होगा, वरना ये उधार हमेशा रहेगा। ऊपर चढ़ेंगे, वाह वाह, क्या बात है। रिश्ते फिर जंप, फिर जंप, फिर जंप, और आगे पता नहीं किस को। में गिनेंगे। वाह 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 वाह, क्या बात है। वाह। तो देखिए दोस्तों, ये थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन आप अगर ध्यान से खेलेंगे तो आपको तो भी जंप करेगी। अच्छा ही होता है। मैं नहीं करूँगा इसी से भी कुछ भी। अरे ये क्या हो गया? सो गाइस, हमारी ये